हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑल। आज हम बात करेंगे जो इंजन्स हैं जो आप अपनी कारों में, मोटर बाइक्स में और ट्रेन्स में देखते हैं, तो वो वर्क कैसे करते हैं और उनका जो इन्वेंशन है वो कैसे हुआ था। चलिए लेट्स स्टार्ट। तो इंजन हो, जैसे कोई स्टीम इंजन हो और या फिर कंबशन इंजन हो, तो इन दोनों में प्रेशर का काम रहता है और प्रेशर की वजह से इसमें मतलब कि जो क्रैंक शाफ्ट है वो घूमता है और क्रैंक शाफ्ट से आपके जो टायर्स कनेक्ट होते हैं वेयरिंग्स के थ्रू, वो वेयरिंग्स घूमती हैं और आपके टायर घूमते हैं। अब हम बात करेंगे कि ये जो प्रेशर है वो स्टीम इंजन में वो भाप के द्वारा बनाया जाता है और ये जो प्रेशर है जो कंबशन इंजन में उसमें पेट्रोल या डीजल के द्वारा बनाया जाता है। तो जो कंबशन इंजन है उसका जो इन्वेंशन है वो ऑटो निकोलस ने किया था और इसके जो पार्ट्स वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये जो वर्क कैसे करता है वो मैं आपको बताऊं उससे पहले ये क्लिप देखिए आप। इस क्लिप में आप देख पा रहे हैं कि इंजन में एयर आ रही है और एयर ऑक्सीजन है जो वो पेट्रोल के साथ मिलकर ब्लास्ट करती है और फिर उससे प्रेशर बनता है और उससे आपके टायर घूमते हैं। तो ये इंजन्स होते हैं, पहले ये दो स्टोव इंजन थे, फिर 4 स्टोव इंजन और अब 6 स्टोव इंजन। तो 4 स्टोव, 2 स्टोव और 6 स्टोव में एक जो बेसिक डिफरेंस है वो ये है कि कोई भी इंजन अपना एक सर्किल कितने स्टेप्स में पूरा करता है। अगर 2 स्टोव इंजन है तो अपना पूरा एक सर्किल वो 2 स्टोव में 2 स्टेप्स में, और 4 स्टोव इंजन है तो वो अपना पूरा एक सर्किल 4 स्टेप्स में। अगर 6 स्टोव इंजन है तो 6 स्टेप्स में चल करेगा पूरा। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको कुछ बेसिक नॉलेज मिला होगा इंजन्स के बारे में, और आगे आने वाले वीडियोस में मैं बात करूँगा कि पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन में क्या फ़र्क है, और उसके बाद हम बात करेंगे कि इंटरनल कंबशन इंजन और एक्सटर्नल कंबशन इंजन क्या होते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इंजन एक बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है हमारी बाइक्स का, कार्स का और ट्रेन्स का। इसके बिना आज की जनरेशन में बेसिकली जो लाइफ है वो इम्पॉसिबल है। तो पहले जब इसका यूज किया गया था, जब स्टीम इंजन इन्वेंशन हुआ था, तब उसको हम ट्रेन्स में और फैक्ट्रीज़ में काम में लेते थे, लेकिन और सबमराइन्स में। तो ये आप एक क्लिप देख पा रहे हैं डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन में क्या डिफरेंस है।